Good afternoon, everyone. I hope the energy is still high post-lunch and after all the honor ceremony. I welcome Mr. Bhatia and Dr. Rehan with us on this day. So, as my colleague, she mentioned that the topic of the panel is about solar energy. India, right now, if we talk about renewable energy, India stands at number 3. Right now, if we talk about energy, China being number 1, United States number 2, and India is currently at number 3. But the vision for 2030 is 500 gigawatts. Currently, at 2024, till June, we are at 87.4 gigawatts. How far do you see this vision? I'll start with you, Mr. Bhatia. विजन जब तक बहुत बड़े नहीं होंगे तब तक वो अचीव भी नहीं होंगे ना right. तो विज़न तो बनाना पड़ेगा एंड बहुत बार ये बात होती है कि जब भी कोई विज़न देखता है तो दूसरे कहते हैं कि ये विज़न बहुत बड़ा है ये नहीं हो सकता लेकिन जो देख रहा होता है उसको पता होता है वो कैसे होगा तो मैं इस बात के लिए तारीफ़ करूँगा हमारे प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी की जो वहाँ तक देख पा रहे हैं जहाँ तक कोई आम इंसान नहीं देख पा रहा एंड मुझे लगता है इट इज़ पॉसिबल बिकॉज धीरे धीरे करके हम सब आपस में जुड़ रहे हैं और सिस्टम काम कर रहा है और डोमिनोस इफेक्ट इसका बहुत तेज़ी से आएगा कंपाउंडिंग इफेक्ट आता है ये हमने बहुत बार देखा है तो डेफिनेटली इट इज़ अचीवेबल एंड इट विल बी अचीव्ड डॉक्टर रिहान कमिंग टू यू मैंने जैसे नंबर्स बताए फिलहाल हम 84 गीगावाट पे हैं ये विजन आपको कहाँ जाता दिख रहा है सो फर्स्ट ऑफ ऑल I would like to appreciate this session which you have included in the conclave on infrastructure. Thank you so much. I don't think there is anything, any part of infrastructure which is more critical than the electricity infrastructure. That's right. So electricity is actually driving our lives. But somehow there was this impact on environment which has to be addressed. And solar has come up as a very viable source of right. addressing that. So when we see our journey, if you see in around 2011, we were around 10 megawatts only. That's right. And now we are standing at 87 gigawatt. Yes. And almost, and I would say rather more than this is in pipeline. So the progress has been remarkable. And this 500 gigawatt by 2030, out of which 280 to 300 will be solar only. So we see that the kind of systems which have been put in place right. and the synergy between policy, people, technology, the way all of them have worked together and they are working together, I'm sure we'll be able to, like we have done earlier also, we'll be able to achieve this to the satisfaction of what we are seeing now. When we're talking about solar energy, I don't think we can miss the recent launch scheme by the Prime Minister himself, Prime Minister Surya Ghar Muft Bijli Yojana. So the target is to provide 300 units of solar energy to 1 crore houses. Sir, do you think with this, the upcoming project, there is still hesitancy in adoption of solar energy because of maybe the infrastructure, maybe because of the finances, and if there is hesitancy amongst people, how can we remove it? नहीं इस पे काम तो बहुत टाइम से चल रहा है लेकिन 22nd ऑफ जनवरी जब राम जन्मभूमि पे वाले दिन जब प्रधानमंत्री जी ने इसकी दोबारा से घोषणा की कि 1 करोड़ घरों में बिजली मुफ्त बिजली योजना की बात जब की तो उससे और फायदा हुआ वो ये हुआ कि जो भी हम लोग काम कर रहे थे वो इट विल गेट सिनर्जाइज वंस अगेन और उसमें एक स्पीड आ गई दोबारा से और काफ़ी सारी चीज़ें बहुत तेज़ी से स्पीड अप हुई हैं अगर हम बात करें तो व्हेन वी टॉक अबाउट द इकोसिस्टम कि ये कैसे होगा सोलर इकोसिस्टम राइट नाउ राइट इफ वी टॉक अबाउट द होल इकोसिस्टम जिसमें वो भी आता है जिसने उसको लेना है खरीदना है दैट मीन्स अ यूज़र और वो भी है जिसने बेचना है राइट अब इसके बीच में फाइनेंशियल कंपनीज हैं कॉन्ट्रैक्टर्स हैं सप्लायर्स हैं इंस्टॉलर्स हैं तो इस सब के बीच में एक बहुत तेज़ी आई है और बहुत सारी चीज़ें सिंक हो रही हैं जिसके ऊपर गवर्नमेंट ने बहुत काम किया और सब्सिडी को काफ़ी आसान किया है और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि पहले हमें एक एक जगह जाके अपने आप को रजिस्टर करना पड़ता था सबसे बात करनी पड़ती थी कि हम डिस्कॉम में कैसे सब्सिडी दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे वो उतना आसान नहीं होता था तो इसको बड़ा आसान बनाया गया है
एंड मुझे कहते हुए बड़ी खुशी होगी कि सर्वोटेक अब हिंदुस्तान की 62 डिस्कॉम्स के साथ अब एनलिस्ट हो गया है. एंड ये हमारे साथ ही नहीं और भी कोई भी इसको कर सकता है. इस सबको बहुत आसान किया है और जितना इकोसिस्टम में चीज़ों को आसान किया जाएगा उतनी जल्दी और उतनी आसानी से ये काम हो जाएंगे. रजिस्ट्रेशन की आपने बात करी, क्या कोई ऐसा नंबर है जो रजिस्ट्रेशन में आ चुका है? व्हाट डू यू थिंक? नहीं, अभी उसमें कोई क्लैरिटी नहीं है क्योंकि अभी वो डाटा भी बड़ा स्कैटर्ड है क्योंकि हर एक के पास अलग अलग डाटा है. जब तक वो कंपाइल नहीं होगा तो कोई क्लैरिटी नहीं आएगी. अभी उसके बारे में मैं करेक्ट नंबर्स तो नहीं बोल पाऊंगा. पता नहीं सर, कुछ आइडिया हो तो पता नहीं. डॉक्टर, आपका क्या कहना है? हेजिटेंसी है, आप देखते हैं टीयर 3 में, अंडरसर्व्ड कम्युनिटी में, रूरल एरियाज में, डू यू थिंक? सो द सोलर सेटअप हैज कम अप इन टू फॉर्म्स. वन इज द लार्ज प्लांट्स, सो वी हैव बीन डूइंग वेरी वेल इन दैट. सो अ लार्ज अमाउंट ऑफ कैपेसिटी हैज कम इन द फॉर्म ऑफ लार्ज सोलर प्लांट्स. But there was some lagging in the rooftop sector. That's right. So there are multiple reasons behind that. One was the lack of awareness on the part of consumers. The other was lack of awareness on the part of DISCOM people who are involved. The third is related to overall DISCOM health and the history of how billing has been done, the rates of electricity at which we are getting. But I believe this PM Surya Ghar has been a turning point in the sense that it has been able to create the required buzz for this rooftop solar. And you can see the number of registrations that have come, and probably more than 2 lakh installations have also been reported already. So very impressive beginnings have been shown. So the association of the Honorable PM's name with the scheme has actually given it the required push. So the gap which we're having in rooftop solar, if I'm not wrong, more than 60-70 lakhs registrations have already been done, It's a huge number of registrations. Or it could be more than that. Then I would here appreciate the efforts of MNRE also, the Ministry of New and Renewable Energy. What they have been doing is they have been trying to create awareness. They have done it in a mission mode. So that has led to this. After the association of PM's name, then comes the efforts of MNRE. Then, apart from creating awareness, they are putting in a very good system in place also, like my co-panelist is mentioning that the system has been simplified. But simultaneously, they are trying to ensure the quality also. So, quality framework, a very good quality framework has also been developed. And in that, our institute, the National Institute of Solar Energy, has played a very important role. In fact, we have prepared that document. So what we are doing is we are giving the consumer quality as well as we are providing them the options, exercise to option that they can get better inverters, better modules with more warranty and all. So this collaborated effort is leading to impressive results in coming time. Mr. Bhatia, coming back to you. जैसे कि सर ने बताया कि हमें ऐसे और बहुत सारे सेक्टर्स की जरूरत है जो मिलकर आएंगे, क्या आपको लगता है जो सोलर पूरा इकोसिस्टम डेवलप हो रहा है इसमें अभी फिलहाल कुछ चैलेंजेस हैं? बहुत सारी स्टेट्स हैं जहाँ पे थोड़े से इंफ्रास्ट्रक्चरल चैलेंजेस आ रहे हैं, बी इट लैंड एक्विजिशन, बी इट वाटर, बी इट इन डिस्कॉम्स, आपने कहा सब्सिडी. डू यू थिंक अभी इस तरह का सेटअप में चैलेंजेस हैं? बिकॉज यू आर इन द मैन्युफैक्चरिंग साइड, डू यू सी एनी चैलेंजेस राइट नाउ? चैलेंजेस तो इंफ्रास्ट्रक्चर साइड पे भी हैं, जिसमें डिस्कॉम की साइड पे काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं. और इसके अलावा चैलेंज है एक ट्रेंड मैन पावर का. जब सिस्टम्स को लेके जब हम इंटीरियर तक जाते हैं, क्योंकि इसकी जो मेजर रिक्वायरमेंट्स जनरेट हो रही हैं वो जनरेट हो रही हैं रूरल में और इंटीरियर्स में जी. क्योंकि जो दिल्ली है या इस तरीके की जितनी मेट्रो सिटीज़ हैं, यहाँ पर तो बड़ा इशू है एक आम आदमी के लिए जगह का एलोकेशन, कि वो कहाँ पर इंस्टॉल करेगा, क्योंकि फ्लैट सिस्टम है या फ्लोर सिस्टम हैं उसमें उतना आसान नहीं है. और जहाँ उसके पावर स्टोरेज की भी आई थिंक एक बहुत बड़ा स्टोरेज इज अनदर थिंग, दैट इज़ एनर्जी स्टोरेज की हम जब बात करें, उस पर सब्सिडीज अभी नहीं है, बट उस पर भी शायद गवर्नमेंट कुछ फ्रेमवर्क पे काम कर रही है. मेरे साथ डॉक्टर साहब कुछ बता पाएंगे उस पर ज़्यादा. बट अभी चैलेंज जो मेजर मैं देख पा रहा हूँ या जो फील्ड में हमने देखा है, वो पहला तो ये है कि डिस्कॉम के साथ चैलेंज है, क्योंकि जब हम पावर को पुश करते हैं टू द ग्रिड, तो वहाँ बहुत सारे इश्यूज़ हैं ट्रांसफार्मर्स को लेके या और इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके, प्लस जो ट्रेंड मैन पावर है, कि अगर सिस्टम्स वहाँ हैं तो वहाँ ट्रेंड मैन पावर नहीं है इंस्टॉलेशन के लिए, या इंस्टॉलेशंस की क्वालिटी उतनी बढ़िया नहीं हो पाती, उस तरीके के लोग नहीं मिलते हैं.
लेकिन मुझे लग रहा है कि धीरे धीरे जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं वो प्रॉब्लम भी बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएंगी। और जहाँ तक एनर्जी स्टोरेज की बात है, उस पर अगर गवर्नमेंट के कुछ फ्रेमवर्क्स आ जाते हैं और कुछ अच्छी पॉलिसीज आ जाती हैं तो मुझे लगता है उसको भी बहुत जल्दी पुश मिलेगा और शायद उससे और ज़्यादा जल्दी गवर्नमेंट इसको अचीव कर पाएगी। डॉक्टर रेहान, डू यू थिंक अभी आपको दिख रहा है कि किसी तरह के चैलेंजेस एग्जिस्ट करते हैं? इफ़ यस, देन हाउ कैन वी ओवरकम दोस? सो आई विल एड्रेस दिस पार्ट आल्सो एंड आई विल ऐड टू द टू पॉइंट्स व्हिच मिस्टर भाटिया हैज रेज्ड। सो वन इज रिलेटेड टू मैन पावर रिक्वायरमेंट। सो दैट इज ट्रू बिकॉज वी आर गोइंग बिग ऑन अ न्यू थिंग, सो दैट नीड्स पीपल हु कैन इंस्टॉल स्किल्ड मैन पावर। So, in that, ministry has been doing this Surya Mitra program, that is a now 7-8 year old old program, and a nice, our institute is training people under that. In fact, for this PM Surya Ghar, there is a target, separate target of at least training 1 lakh people in the area of solar skills. So, but that is an ongoing process. We need people who are trained in this. Second is related to storage. So see, the solar energy by nature is day only source. So once the sun set, there is no solar energy available. And when we are increasing the share of solar energy, naturally storage will be required. So there are many options on which we are working. And this already there is a support production linked incentive on battery storage also that has been released. So both the areas are important but being addressed. मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगी, डेटा कहता है कि by the year 2020 there were around 1 million people who were working in the renewable energy sector, but our government has a target of making it around 3.4 million people who are engaged in renewable energy job creation basically by 2030. Is that like really far or is it achievable? I'll start with you, Dr. Rehan, then Mr. Bhatia. So the kind of... Since you mentioned about skilled labor, that's why I just asked this. So what I wanted to say is the scale. If you see the transition, today itself we are less than 100 gigawatt in solar only, but we are going for 300 gigawatt. So naturally, there are many opportunities, and I divide the opportunities into three parts actually. One is the starting point, that is manufacturing, because in last 3-4 years, especially in last 3 years, we have come big in the manufacturing sector also. So there are jobs in manufacturing. Then comes this middle part where you need people who can install and manage the system. And then third, which I see as an evolving sector, where you need people who can work in the reuse and recycle sector for so many solar panels are being installed. So all these three sectors will lead to a large number of opportunities for skilled people in the coming years. Mr. Bhatia, आपके यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो ऑलरेडी सेक्टर से जुड़े हुए हैं, आप ये नंबर आगे कितना बढ़ता देखते हैं? हाँ, जिस तरीके से मैंने आपको बताया, मैं शायद स्टेटमेंट जहाँ से शुरू हुई थी बात वही है कि कंपाउंडिंग इफेक्ट आने वाला है, क्योंकि अगर आप देखें तो आज से 5-7 साल पीछे जाते हैं तो हमारी कैपेसिटी मेगावाट्स में थी, आज हम गीगावाट्स में बात कर रहे हैं। तो जो कंपाउंडिंग इफेक्ट यहाँ है, वो कंपाउंडिंग इफेक्ट इस इकोसिस्टम के हर एक पार्ट पे आने वाला है। और जब हम 300 गीगावाट की बातें कर रहे हैं तो वहाँ जब हम पहुँचने वाले हैं तो जॉब क्रिएशन भी होगा, टैलेंटेड और ट्रेंड मैन पावर भी होगी। ये सब चीज़ों पे काम बहुत तेज़ी से चल रहा है, गवर्नमेंट ने इसमें बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये अचीवेबल नहीं है। बहुत आसानी तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ, हो सकता है, पॉसिबल है। साथ ही साथ कुछ ऐसे भी नंबर्स हैं जो कहते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी, स्पेशली सोलर एनर्जी की अगर हम बात करें तो हमारे GDP में कितना कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं। गवर्नमेंट का टारगेट है बाय द ईयर 2030 अराउंड 4% कॉन्ट्रीब्यूट करे, फिलहाल ये नंबर लेस दैन 2% के करीब है। आई एम नॉट सेइंग कि अचीवेबल नहीं है, ऑलमोस्ट 50% वी हैव, मोर देन 50% वी हैव डन, बट और कितना समय लग सकता है और अगर लगेगा तो इसमें हमें किस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, लाइक सम बिग चेंज और अ बिग शिफ्ट? मिस्टर भाटिया, देखो, हमारी जो GDP है वो सीधा सीधा डिपेंड करती है कि कितना डोमेस्टिक प्रोडक्शन है और कितनी कंजम्पशन है। राइट, इट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू दैट। तो जब हम बात कर रहे हैं 75 गीगावाट टू 300 गीगावाट, तो जब हम पर किलोवाट की कॉस्ट की ही बात करते हैं, तो जब इसका मल्टीप्लीकेशन फैक्टर को अगर आप कैलकुलेट करें तो आप देखेंगे GDP में कॉन्ट्रीब्यूशन तो स्ट्रेट आने वाला है। अगर हम ये कहते हैं कि 300 गीगावाट पॉसिबल है और हम उसको अचीव करेंगे,
तो आप देखें उसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनली इट विल इम्पैक्ट इन अवर जीडीपी आल्सो ना. तो अगर हम ये कह रहे हैं कि वो अचीवेबल है तो ये तो बाय डिफॉल्ट ना इट इज़ अ बाय प्रोडक्ट राइट. तो इसका इट इज डायरेक्टली कनेक्टेड विद दैट ना. ऐसा तो हो नहीं सकता कि हमने इतना अचीव किया उसके अंदर किसी को जॉब नहीं मिलेगी या कोई खरीदेगा नहीं या कोई बेचेगा नहीं. जब ये सब कुछ हो रहा है तो प्रोड्यूस भी हो रहा है, मैन्युफैक्चर भी कर रहा है, कंजम्पशन भी हो रही है, परचेजिंग पावर भी बढ़ रही है. तो ओवरऑल तो साइकिल है तो इट इज अचीवेबल. तो आपके हिसाब से फिलहाल कोई गैप नहीं है जिसे ब्रिज करने की जरूरत है? गैप की नहीं है बात. अभी हम जो कर रहे हैं हम होलिस्टिक बात कर रहे हैं मैक्रो लेवल पे. अगर हम माइक्रो में जाएंगे तो प्रॉब्लम्स तो 1000 हैं, 1000 भी नहीं 10000 होंगी. लेकिन वो प्रॉब्लम सब सॉल्व हो सकती हैं. हमारी ज़िंदगियों में कितनी प्रॉब्लम, हम सुबह उठते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि घर से बाहर निकलते तक कितनी प्रॉब्लम होती है. तो किसी को कभी कपड़े नहीं मिल रहे होते, तो किसी के नाश्ता तैयार नहीं होता. तो प्रॉब्लम्स तो ज़िंदगी में बहुत हैं. तो हम यहाँ तो बात कर रहे हैं 300 गीगावाट की, जहाँ पर हम वर्ल्ड वाइड बात कर रहे हैं सीधा सीधा कंपटीशन करने की. बिल्कुल राइट. थ्री से नंबर टू राइट. तो मैक्रो लेवल पे हम बात कर रहे हैं. माइक्रो में जाने के लिए तो फिर बहुत डिटेल्ड एनालिसिस है. हर एक चीज को अगर पकड़ के चलेंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं. लेकिन वो मेरा ये कहना है कि मोटा मोटी इट इज पॉसिबल टू सॉल्व एंड अचीव. डॉक्टर रेहान, 4% इन इंडियाज जीडीपी. हाउ आई सी इट, एक्चुअली दिस इज वंस इन अ लाइफ टाइम काइंड ऑफ ट्रांजिशन. द वे दिस इज नॉट अ सिंपल थिंग. व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर कंप्लीटली चेंजिंग द वे इलेक्ट्रिसिटी हैज बीन जनरेटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड एंड यूज्ड. दैट्स राइट. एंड ऑल अदर कंट्रीज आर ऑल्सो डूइंग इट, बट कंसिडरिंग द स्केल, because we are the geographically, population wise, our position in terms of development wise, so for us it becomes a much larger, much harder, much complex task. So when we are doing something which is a radical once in a lifetime thing, so there are challenges always there. But I see CEA has already projected that by 2035 our generation, I'm not talking of installed capacity, right, may be different generation. So share in generation is expected to rise to 40% of renewable energy. That will be dominated by solar. And the coal share is expected to reduce to around 30-40% compared to 70% or so. So this is a total shift from coal-based generation to predominantly solar-based generation. So naturally that will, and you see the GDP is directly connected with energy. That's right. The way you are meeting your energy requirements is actually driving your economy also. So this is a fine balancing act where we are marching on the development path also, plus simultaneously we are addressing the climate change issue also. एक और चीज़ मैं सिर्फ ऐड करना चाहूँगा, आई एम वेरी सॉरी, एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा. इसमें ट्रेड डेफिसिट का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट और आने वाला है जिसको हम शायद भूल रहे हैं. ट्रेड डेफिसिट का इंटरनेशनली जो हमें कोल या हम और चीज़ों की बात करते हैं, ऑयल की बात करते हैं, उस पर भी एक इम्पैक्ट आने वाला है. उतना इम्पोर्ट जितना घटेगा उतना ट्रेड डेफिसिट पर भी इम्पैक्ट आने वाला है. उसका एक बहुत बड़ा कनेक्ट है इसके साथ और उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा आएगा. डिपेंडेंसी हमारी जो फॉसिल फ्यूल्स पे है वो डेफिनेटली कम होगी, उतना ही हमारा ट्रेड डेफिसिट पे फर्क आएगा. जितना हम कम इंपोर्ट करेंगे उतना हमारा डॉलर कम बाहर जाएगा. मिटिगेट क्लाइमेट चेंज. यस सर. अगर हम आगे बढ़ें तो अब हम बात, हमने जीडीपी की बात करी. अब जैसे कि हमने शुरुआत करी थी कि फिलहाल इंडिया नंबर 3 है, नंबर 2 पे है यूनाइटेड स्टेट्स, नंबर 1 पे है चाइना. अगर कोई एक लर्निंग है, अगर हम इन दो कंट्रीज से लेना चाहें, हमने शुरुआत अभी करी है, पिछले कुछ साल पहले करी है, सोलर एनर्जी पे थोड़ा फोकस और बढ़ा है, बट मे बी वन लर्निंग जो हमारी इस स्पीड को थोड़ा सा और पुश कर सकती है अकॉर्डिंग टू यू, वो क्या हो सकती है अकॉर्डिंग टू बोथ ऑफ यू? एंड नॉट जस्ट बोथ ऑफ दीज कंट्रीज, देयर अदर कंट्रीज एज वेल. सी एज आई हैव मेंशनड, ऑल द कंट्रीज आर गोइंग ऑन दिस पाथ एंड एवरी कंट्री हैज डिफरेंट जियोग्राफी, डिफरेंट रिक्वायरमेंट. सम हैव सोलर क्लाइमेट, सम हैव विंड क्लाइमेट. So one-to-one comparison may not be possible always, but some countries have done very well in rooftop. So Germany is like one of them. But one thing which sort of we have gained an advantage, sort of late mover advantage. Many of the developed countries, what they had to do, they had already the energy generation systems in place. They are dismantling and now shifting to renewable energy. So the late movers advantage is that we have removed, we don't need that step, and whatever actually what is happening, whatever new capacity we require, mostly we are building solar and wind, and solar is the dominant part on that. So that is how we are moving in this direction. And I cannot give a number right now because that will depend on many factors,
But there are studies which says that we have 2070 as the net zero target. So there are some studies which have projected more than 5,000 gigawatt of solar energy setup installed capacity in the country. Already 2047 target, 1800 gigawatt is declared. You mean by in our own country? You're giving India's number, right? India's number. I'm giving India's numbers only. So, and naturally it is a phenomenal change can come, you mean it to is say. A process where we are learning also. Everything we don't know at this stage, how it will play out. Like in many countries, earlier there were many apprehensions that if we go beyond 10% of renewable energy share, there will be so much problem. But we realized that what we were expecting, it is much better. And the grid is managing much better than that. So this is a learning phase also for all of us. A big transition is yet to come. Mr. Bhatia. मैं इसमें एक दूसरी लर्निंग देखता हूँ. मेरा ऐसा मानना है कि हर आदमी का चीज़ों को देखने का अपना एक नज़रिया है, अपना एक तरीका है. तो मेरा एक नज़रिया है जिसमें मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि अगर मुझे सीखना है और दूसरी कंट्रीज से, तो मुझे लगता है कि सबसे पहले ये सीखना चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये कि हम एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कैसे करें, हम कम्पीट ना करें. होता क्या है, हम कॉम्पिटिशन के चक्कर में बड़ी सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं और कॉम्पीट करते रह जाते हैं. हम कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं. अगर इंडियन मैन्युफैक्चर एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करना शुरू कर दे, राइट, तो हम इस दुनिया की नंबर वन ताकत बन सकते हैं. हम कॉम्प्लीमेंट करने की बजाय कम्पीट करने के चक्कर में लगे रहते हैं, जिसकी वजह से हम मिलके एक बड़ी ताकत नहीं बन पा रहे, एक बड़ा इकोसिस्टम नहीं बना. हाँ, इकोसिस्टम हम नहीं बना पा रहे. अगर हम सीख लें कि कैसे वो लोग करते हैं, कैसे दूसरी कंट्रीज में होता है. मैंने बहुत बार देखा है, चाइना में भी सैकड़ों कंपनियां मैंने देखी हैं, बहुत सारी फैक्ट्रीज में घूमा हूँ, उन लोगों के काम करने के तरीके को देखा है. दुनिया कहती है चाइना सस्ता कोई नहीं बना सकता. मैं जब उसको देखा है, मुझे एक ही बात समझ में आती है कि हिंदुस्तान चाइना सस्ता बना सकता है. बिल्कुल. और ऐसा हमने मतलब एज अ कंपनी कईयों बार प्रूव किया है कि ये पॉसिबल है और करके भी दिखाया है. लेकिन जब इस बात को हर हिंदुस्तानी और हर हिंदुस्तानी मैन्युफैक्चरर इस बात को समझ जाएगा और हम एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट करना शुरू कर देंगे, तो गारंटेड इसके अंदर भी एक बहुत बड़ा मोमेंटम क्रिएट होगा और वी विल बिकम अ नंबर वन इन द वर्ल्ड, इन दिस ग्लोब. इट इज़ पॉसिबल. तो मुझे लगता है हमें ये सीखना चाहिए कि वो लोग कैसे कर रहे हैं और हम इसको कितनी जल्दी अडॉप्ट कर लें. थैंक यू. My last question to both of you would be, estimates hai ki by 2025 is sector ke andar around $20 billion ki investment hogi India mein, 2025. Do you think we are almost there, Mr. Bhatia? Investments to bahut tezi se ho rahi hain, isme koi do raha hai nahi. $20 billion 2025 tak aap 20 billions ki baat kar rahe hain, theek hai, 160,000 dollar ki baat, 160,000 crore ki baat aap kar rahe hain. तो कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है. अगर आप देखें तो हमारा सेंसेक्स ही पिछले 4 सालों में जो उसने तेज़ी दिखाई है, वो तेज़ी होने की बहुत बड़ी वजह यही है कि बहुत तेज़ी से पूरी दुनिया के हर एक देश, हर एक इन्वेस्टर की नज़र आज भारत के ऊपर है, इंडिया के ऊपर है. और इलेक्ट्रिक व्हीकल और रिन्यूएबल एनर्जी की अगर मैं बात करूँ, तो ये टॉप इंडस्ट्रीज़ हैं आज वर्ल्ड की, इमर्जिंग सेक्टर्स हैं. और उस सेक्टर में इंडिया बहुत तेज़ी से काम कर रहा है, ये भी सबको मालूम है. और इंडिया की डोमेस्टिक कंजम्पशन ही बहुत ज़्यादा है, ये भी सबको मालूम है, राइट. तो इसमें ये इन्वेस्टमेंट जो आप बोल रही हैं, मुझे ऐसा लगता है कम बोल गई हैं, इससे ज़्यादा आने वाली है, इससे ज़्यादा भी आ सकती है, बहुत छोटा अमाउंट. वी वुड विश फॉर दैट, डॉक्टर रेहान. सो आई कांट गिव अ नंबर रिलेटेड टू इन्वेस्टमेंट, बट आई वुड लाइक टू मेंशन दैट वन इज मैन्युफैक्चरिंग हैज कम अप इन अ बिग वे, सोलर पीवी मॉड्यूल्स एंड सेल्स. But we have missed one thing. This is green hydrogen is also, which is an offshoot of solar energy. And we all know that we now have a national mission on that also. So that is also coming up in a big way. So we are expecting to be a manufacturing hub for electrolyzers. We would be. So that is also another area where we'll see a lot of activities in the coming years. Well, that's it for now, sir. We are very short of time. But thank you so much, both the gentlemen, for your views on solar energy and the infrastructure right thank now. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you, Dr. Rehan, Mr. Bhatia, and thank you, Chahat, for an engaging session. And to felicitate our speakers for this session, let me please call on stage Mr. Sanjay Roy, Senior Vice President, Distribution and Administration, ABP Network. Sir, if you can please join us here on the stage.